हेलो दोस्तों, मैं अरविंद शर्मा एसटी ऑनलाइन नर्सिंग क्लासेस में एक बार फिर से आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, आज है 14 अक्टूबर 2023 और आज है वर्ल्ड माइग्रेटरी बर्ड डे। अच्छा, जिस प्रकार से हमारे संविधान में सभी नागरिकों को समान अधिकार प्राप्त है, उसी प्रकार से इस धरती पर रहने वाले जितने भी जीव हैं उनको भी समान अधिकार प्राप्त होना चाहिए। अच्छा, उन जीवों में एक जीव है जिनका नाम है पक्षी। अच्छा, पक्षियों को भी समान अधिकार प्राप्त होना चाहिए। अच्छा, पक्षियों के संरक्षण के लिए ये वर्ल्ड माइग्रेटरी बर्ड डे बनाया जाता है। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। थैंक्स टू ऑल।